आम तौर पे जो है वो इस तरह की इसकी आवाज़ होती है। तो हिचकी की ये कैफियत क्या है, ये नुकसानदेह होती है। जनरली इट्स हार्मलेस, आम तौर पे ये नुकसानदेह नहीं होती। एंड इट रिकवर्स आफ्टर फ्यू मिनट्स ऑन इट्स ओन, और ये खुद ब खुद जो है वो आमतौर पे चंद मिनट्स के बाद जो है वो ठीक हो जाती है। लेकिन अगर हिचकी की ये कैफियत कई कई हफ्तों तक रहती है या कई कई दिनों तक रहती है, तो इसके पीछे कोई बीमारी हो सकती है और कोई हेल्थ कंडीशन हो सकती है। और अगर ये मुसलसल हिचकी की कैफियत कई माह तक रहती है, तो इसके पीछे बाज़ दफ़ा कोई सीरियस जो है बीमारी हो सकती है। बाज़ किस्म के कैंसर्स भी होते हैं जिनमें हमें जो है वो हिचकी की सिम्टम देखने को मिलती है।